Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. It's our lecture number 6 of machine design. In previous lecture, we have discussed some basic concepts of clutches. Ke clutch kya hai, uska function kya hai. Okay. Today in this lecture, we will discuss some designing parameters of the different types of clutches. So, as we have discussed in the previous class, clutch jo hai, that is a type of coupling which is used to connect or disconnect two shocks. Okay, and hence to transmit the power from one shock to another shock. Okay, hamare paas jo hai, ek ड्राइविंग शॉफ्ट होता है और एक ड्रिवन शॉफ्ट होता है. सो ड्राइविंग शॉफ्ट जो है दैट इज कनेक्टेड विद द सोर्स और ड्रिवन शॉफ्ट जो होता है वो यूटिलाइजर के साथ कनेक्ट होता है. ओके, नाउ टू प्रॉपरली एंड स्मूथली इंगेज बोथ द ड्राइविंग शॉफ्ट एंड द ड्रिवन शॉफ्ट, हियर वी आर इंस्टॉलिंग अ टाइप ऑफ कपलिंग व्हिच इज कॉल्ड द क्लच. So basically, clutch will be used to connect or disconnect the two shaft and to transmit the power from one shaft into another shaft. Okay. Similarly, brakes, jo hai, wo bhi similar to clutch hote hain, but brakes, jo hai, brakes are used to stop the transmission of power. And clutches, jo hai, these are just connecting or disconnecting the shafts. Okay. So we can say that. A clutch jo hai, that is a machine member, yeah, that is a mechanical element which is used to connect a driving shaft to a driven shaft without stopping the driving shaft. Theek hai, we mean driving shaft jo hai ye driven shaft ke sath connect or disconnect hota hai without stopping the driving shaft. Mean driving shaft stop nahi hota. Theek hai. In for example, that can be used during the change of the gear. Jis tarah vehicle mein gears change karte hain to apne clutch ko press karna hoga. Theek hai, similarly jab hum engine ko start karte hain to clutch pedal ko humne press karna hota hai. Theek hai, and jo basic working principle hai clutch ka, wo kya hai, wo friction hai. Jis tarah yahan pe do shoes lage hue hain na, jab aap clutch pedal ko press kar lein तो ये दो शूज जो हैं ये डिस इंगेज हो जाएंगे. ठीक है, यहाँ पे ये लेफ्ट साइड पे जो है ये ड्राइविंग शॉफ्ट है और राइट साइड पे ये जो है ये ड्रिवन शॉफ्ट है. तो जब आप क्लच पेडल प्रेस कर लेंगे तो ये शूज जो है ये डिस इंगेज हो जाएंगे एंड द ड्रिवन शॉफ्ट विल बी डिसकनेक्टेड फ्रॉम द ड्राइविंग शॉफ्ट. ठीक है, और जब आप पेडल रिलीज कर लें तो ये दो शूज जो है ये ड्राइविंग शॉफ्ट के साथ कनेक्ट हो जाएंगे एंड ड्यू टू द हैवी फ्रिक्शन इन बिटवीन द टू सरफेसेस ये ड्राइविंग शॉफ्ट जो है ये अपने साथ ये ड्रिवन शॉफ्ट भी रोटेट करेगा फिर. ठीक है, सो द मटेरियल व्हिच इज रिक्वायर्ड फॉर द क्लच शुड हैव हाई एंड यूनिफॉर्म कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन एंड आल्सो द मटेरियल विल बी नॉट इफेक्टेड बाय मॉइस्चर एंड ऑयल एंड आल्सो दिस मटेरियल विल हैव हाई कैपेबिलिटी to withstand with high temperature because yahan pe jab dono shoe connect hote hain driving shaft ke sath to high friction ki wajah se jo hai temperature raised hota hai. So the material will have the ability to withstand with high temperature and also will have the conductivity ki yahan pe jo temperature rise hote hain wo easily or safely bahir ki taraf jo hai wo conduct ho jaye. Theek hai. Then also we have discussed the different types of the clutches like हमारे पास internal expanding shoes होते हैं, external contracting होते हैं. यहाँ पे देखिए ये जो है ये internal expanding है. ठीक है, मीन ये जो driving shaft का portion है ये इस driven shaft में inside होके मीन expand होता है. तो जब ये expand हो जाए तो दोनों shaft connect होंगे. ठीक है, और जब आप पेडल प्रेस कर लेंगे तो ये जो फ्रैक्शनल सरफेसेस हैं ये कंट्रैक्ट हो जाएंगे ना, तो दोनों शॉप जो है
they will be disconnected from each other. So we have different types of the clutches. And in the previous class, we have discussed एक shoe type clutch हमने discuss किया था, ठीक है, कि उसके कितने resistances होते हैं, actuating force क्या होते हैं. And remember, in the designing of clutches, actually we are interested कि दोनों shock को engage करने के लिए या disengage करने के लिए कितना actuating force required होगा और कितना torque required होगा for the proper connection of the two shocks, कि two shock जो है वो properly connect हो जाए. तो इसके लिए कितना actuating force आपने apply करना होगा और इन दोनों के दरमियान जो है कितना torque जो है in between the driving shock and the driven shock जो है कितना torque transmit होगा या कितना torque required होगा कि दोनों जो है वो properly engage हो जाए. So we are interested in these two terms. One is the actuating force and second one is the torque. ठीक है, so हम जो clutches की analysis करते हैं, again we have discussed in the previous class की तीन steps होते हैं analysis में. First ये है कि हमने ये find करना है कि distribution of pressure क्या है. ठीक है, जब देखे जब ये दोनों, एक ये fractional surface है ना, एक इस ये drum की inside इसका fractional surface होगा, जिस तरह यहां पे ये शू है ना, इसका एक फ्रैक्शनल सरफेस है. जब आप पेडल रिलीज कर लें तो ये शू इस ड्राइविंग शॉफ्ट के साथ यहां पे इन कांटेक्ट आ जाएगा, फ्रैक्शनल सरफेस इसके साथ इन कांटेक्ट होगा. सो वी आर इंटरेस्टेड कि डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ प्रेशर क्या है. फर्स्ट स्टेप में हम क्या देखते हैं, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ प्रेशर को देखते हैं कि आया प्रेशर जो है यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है या वेरिएबली distributed है. So analysis में first हमारा ये काम होता है to determine the distribution of pressure in the fractional surface, कि इस fractional surface पे pressure distribution क्या है. Second step हमारा क्या होता है, we are interested to determine the relationship between the pressure at any point and the maximum pressure. Suppose अगर pressure जो है इस fractional surface पे variable है तो मैक्सिमम प्रेशर कहां पे होगा और उसका रिलेशनशिप क्या होगा किसी भी पॉइंट के प्रेशर के साथ. समझ आ रहे हैं ना, सपोज अगर ये सरफेस है या पे प्रेशर वेरिएबल है तो किसी एक पॉइंट पे प्रेशर क्या होगा, मैक्सिमम होगा ना, और बाकी पॉइंट पे प्रेशर डिफरेंट है. कितना डिफरेंट है, उसका रिलेशनशिप क्या है मैक्सिमम प्रेशर के साथ. सेकेंड स्टेप हमारा ये होता है. और थर्ड स्टेप जो है, in third step we are interested to find out the actuating force and the torque transmitted. ठीक है, अगर दोनों शॉफ्ट कनेक्ट हो जाएं तो कितना टॉर्क ट्रांसमिट होगा या दोनों शॉफ्ट को कनेक्ट करने के लिए कितना टॉर्क रिक्वायर्ड होगा कि ये प्रॉपरली इंगेज हो जाएं. सो ये तीन स्टेप जो होता है ये हमारे एनालिसिस में होते हैं. ठीक है, सो in this lecture we will discuss the analysis of the axial clutches and cone clutches. Theek hai, so axial clutch kya hai, that is the one in which the mating fractional members are moved in direction parallel to the shock. Theek hai, ek ye shock hai na, suppose ye driving shock hai aur ek ye shock hai right side pe, ye driven shock hai. तो देखिए ये ड्रिवन शॉफ्ट के साथ यहां पे ये फ्रैक्शनल सरफेस एक प्लेट कनेक्टेड है. सिमिलरली ड्राइविंग शॉफ्ट के साथ भी ये प्लेट कनेक्टेड है. ये नजर आ रहे हैं ना, ये रेड लाइंस जो मैंने ड्रा की, ये इसका फ्रैक्शनल सरफेस है. अब देखिए दोनों शॉफ्ट्स क्या है, डिसकनेक्टेड है, डिसइंगेज्ड है. ठीक है, अब इसको जब आप पेडल रिलीज कर लेंगे तो ये दोनों प्लेट्स क्या हो जाएंगे, एक दूसरे के साथ इंगेज हो जाएंगे, ये कनेक्ट हो जाएंगे एंड द पावर एंड टॉर्क विल बी ट्रांसमिटेड फ्रॉम ड्राइविंग शॉक टू ड्रिवन शॉक. अब देखें इन दो प्लेट्स को कनेक्ट करने के लिए या इंगेज करने के लिए ये शॉक्स क्या होंगे, इसी डायरेक्शन में मूव होंगे ना. ये देखें ये रोज, ये एरोज जो मैंने ड्रा किए हैं, ये जो शॉक्स है ना, इनका जो इंगेजमेंट और डिसइंगेजमेंट है ये किस तरह होगा, द शॉफ्ट
will move parallel, या the shop will move in the direction of axis, ठीक है, यहाँ पे इसका axis है ना, इसका center axis है, तो engagement और disengagement के लिए shops को आपने क्या करना होगा, parallel to the axis move करना होगा. So such type of clutches are called the axial clutches. ठीक है, when the frictional surfaces या when the frictional plates move parallel in the direction of axis, then such type of clutch is called axial clutch. तो फिर इसकी दो types हैं, एक disc axial clutch है और एक जो है एक cone axial clutch है. या पे देखे ना, ये दोनों discs हैं ना, circular plates हैं, तो जब आप उसको इंगेज कर लेंगे तो ये दोनों सर्फेसेस जो है एक दूसरे की इन कंटेक्ट आ जाएंगे. एंड बोथ हैव द फ्रैक्शनल सर्फेसेस, सो ड्यू टू हाई फ्रैक्शन ये ड्राइविंग शाफ्ट जो है ये ड्रिवन शाफ्ट को रोटेट करेगा, फिर मीन द टॉर्क विल बी ट्रांसमिटेड. और जब आप पेडल अप्लाई कर लें सो दोनों शाफ्ट डिसकनेक्ट हो जाएंगे, ड्रिवन शाफ्ट जो है उसकी वेलोसिटी जीरो हो जाएगी और ड्राइविंग शाफ्ट जो है वो स्टॉप नहीं होगा, मीन उसकी अपनी एक वेलोसिटी होगी. ठीक है, सो दो टाइप्स है एक्सियल क्लचें, एक डिस्क एक्सियल क्लच है, सी फ्रॉम द नेम इसका शेप क्या है, डिस्क टाइप है, और एक क्या है, एक कोन है. देखें कोन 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 क्लच में क्या होता है कि एक ये ड्रम होता है और एक ये इन साइड एक जो ड्रिवन शॉफ्ट के साथ कनेक्ट होते हैं. तो अगेन देखें, जब ये इस तरह आ जाए इनसाइड दिस ड्रम, तो यहां पे ये फ्रैक्शनल सर्फेसिस जो है इट विल कम इन कंटेक्ट ऑफ इनसाइड ऑफ द ड्रम. ठीक है, ड्रम की जो इनसाइड है ना उसके साथ इन कंटेक्ट आ जाएगा. यहां पे देखें जिस तरह ये पोर्शन है ना, जब ये आप ये इस ड्रम में इंटर कर लेना, तो इसका ये जो फ्रैक्शनल सर्फेसिस है ये इस ड्रम की इनसाइड वॉल के साथ इन कंटेक्ट आ जाएंगे and will start the revolution, या टॉर्क जो है वो ट्रांसमिशन स्टार्ट हो जाएगा. तो इसको कोन एक्सियल क्लच कहते हैं, बिकॉज बोथ द शॉफ्ट विल मूव, या द बाय द एंगेजमेंट एंड डिसएंगेजमेंट द शॉफ्ट विल मूव पैरेलल टू द एक्सिस. ठीक है, तो इसकी ये दो टाइप्स हैं, एक कोन एक्सियल क्लच है और एक जो है डिस्क एक्सियल क्लच है. ठीक है, तो फिर डिस्क एक्सियल क्लच जो होता है इसका फ्रैक्शनल एरिया ज्यादा होते हैं, इसकी ग्रिपनेस ज्यादा होती है. ठीक है, सिमिलरली यहाँ पे जो हीट जनरेट होते हैं उसकी डिसिपेशन इजी होता है बिकॉज ये ओपन इन्वायरमेंट है. ठीक है, और कोन एक्सियल क्लच जो है इसकी फ्रैक्शनल एरिया कम होती है, हीट डिसिपेशन भी कम होता है, इफेक्टिव नहीं होता बिकॉज वो फ्रैक्शनल सर्फेस जो है वो ड्रम की इनसाइड होता है, तो प्रॉपरली यहाँ से हीट डिसिपेट नहीं होता. लेकिन ये सिंपल भी है एंड मोर पावरफुल है बिकॉज उसकी कपलिंग जो है बेस्ट होती है, अटैचमेंट ज्यादा होती है, इंगेजमेंट जो है वो प्रॉपर होती है. ठीक है, सो ये दो टाइप्स है उसकी एक्सियल क्लच की. एंड जस्ट अंडरस्टैंड कि एक्सियल क्लच क्या है, द शॉफ्ट विल बी जस्ट मूव पैरेलल टू द एक्सिस. ठीक है, नाउ दीज आर द क्लचेस इन विच द मैटिंग फ्रैक्शनल सर्फेसेस आर पैरेलल टू द शॉफ्ट्स. या अभी भी आप देख सकते हैं, अगर ये जो है ये हमारे पास ड्रिवन शॉफ्ट है और ये जो है ये हमारा ड्राइविंग शॉफ्ट है. ठीक है, तो ड्राइविंग शॉफ्ट जो है ये सोर्स के साथ कनेक्ट होगा और ये ड्रिवन शॉफ्ट जो है ये यूटिलाइजर के साथ कनेक्ट होगा. ठीक है, तो जब ये शॉफ्ट इस तरह मूव हो जाए, देखिए ये डायरेक्शन ऑफ एरो देखें, इस तरह ये मूव हो जाए तो ये इस ड्रम के इन साइड चला जाएगा ना, तो ये जो ग्रे शेप कलर जो है ये फ्रैक्शनल सरफेस है, सो इट विल कम इन कंटेक्ट विद द इनसाइड सरफेस ऑफ दिस ड्रम एंड द पावर विल बी ट्रांसमिटेड फ्रॉम दिस ड्राइविंग शॉफ्ट टू द ड्रिवन शॉफ्ट, इन ये इंगेज हो जाएंगे. सिमिलरली यहां पे देखिए ये कोन हो गया, कोन क्लच है, ये डिस्क क्लच है ना, ओपन डिस्क है दोनों, ये ड्रिवन है ये ड्राइविंग है. जब ये शॉफ्ट जो है इस तरह आ जाए, मीन इस तरह मूव हो जाए पैरेलल टू द एक्सिस ऑफ द शॉफ्ट, सो इट विल कम इन कंटेक्ट to the driving shop, और frictional surfaces की वजह से driving shop से torque जो है वो driven shop पे transmit होगा.
ठीक है, सो दिस इज द कॉन्सेप्ट ऑफ द एक्सियल क्लच। दो टाइप्स है उसकी, डिस्क एक्सियल क्लच है और कोन एक्सियल क्लच है। ठीक है, फिर एनालिसिस के लिए हमारे पास जो है इसकी दो कंडीशंस होते हैं। ठीक है, जब हम एनालिसिस करते हैं, देखें अगर ये क्लच जो है ये न्यू हो, बिल्कुल न्यू हो, सपोज न्यू क्लच प्लेट्स आपने इंस्टॉल किए हैं, न्यू क्लच प्लेट्स आपने इंस्टॉल किए हैं, तो क्या होगा, प्रेक्शन जो होते हैं थ्रू आउट द सरफेस वो सेम होगा, तो प्रेशर डिस्ट्रीब्यूशन जो है वो यूनिफॉर्म होगा। ये पॉइंट माइंड में रखे, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है। जब आप न्यू क्लच प्लेट इंस्टॉल कर लेना, क्लच प्लेट इसको कहते हैं नॉर्मली, जब आप इसको जब न्यू क्लच प्लेट आप इंस्टॉल कर ले तो इसका फ्रैक्शनल सरफेस क्या होगा, वो न्यू होगा, तो पूरी सरफेस एरिया पे प्रेशर का जो डिस्ट्रीब्यूशन होता है वो यूनिफॉर्म होता है। ठीक है, और जब क्लच प्लेट्स जो है वो न्यू हो तो उसी टाइम पे ये आउटसाइड एरिया से वियरिंग जो है वो ज्यादा होती है। इनिशियली वियरिंग क्या होता है, ज्यादा होता है। ठीक है, वियरिंग एंड टीयरिंग जो होता है ना, जब आप न्यू चीज आप इंस्टॉल करते हैं ना, तो पहले वो एडजस्ट होता है। किस तरह एडजस्ट होता है, कि उसकी जो बाउंड्रीज हैं वो वियर आउट हो जाते हैं, कि वो एडजस्ट हो जाए टू द असेंबली। तो उस टाइम में वियरिंग जो है वो यूनिफॉर्म नहीं होता, लेकिन प्रेशर डिस्ट्रीब्यूशन क्या होता है, वो यूनिफॉर्म होता है। ठीक है, एंड आफ्टर सम टाइम, सपोज आफ्टर 1 days, 2 days, 3 days, आफ्टर सम टाइम ऑफ ऑपरेशन, फिर फर्दर वियरिंग नहीं होती, बिकॉज वो सरफेस जो है वो एडजस्ट हो जाता है, फिर फर्दर वियरिंग नहीं होती, लेकिन प्रेशर डिस्ट्रीब्यूशन जो होता है वो फिर यूनिफॉर्म नहीं होता, बिकॉज फिर सरफेस की करेक्टरिस्टिक्स यूनिफॉर्म नहीं होते, सरफेस की जो फ्रैक्शनल करेक्टरिस्टिक्स होते हैं वो यूनिफॉर्म नहीं होते। तो अगर वो यूनिफॉर्म नहीं है तो फिर प्रेशर डिस्ट्रीब्यूशन यूनिफॉर्म नहीं होगा एंड वियर यूनिफॉर्म होगा। तो ये दो कंडीशंस है, क्लियर हो गई है जी, इज इट क्लियर कि प्रेशर कब यूनिफॉर्म होगा और वियर कब यूनिफॉर्म होगा। ठीक है, अब देखिए किस तरह का ये डिस्क प्लेट होता है नॉर्मली, जिस तरह ये हम बात करते हैं ना बार बार डिस्क एक्सियल क्लच की, तो ये डिस्क एक्सियल प्लेट है। अगर नॉर्मली आप लोगों ने अगर किसी ने देखा हुआ है गाड़ियों में, ठीक है, सो दिस इज डिस्क एक्सियल क्लच। सिमिलर ये ब्रेक्स में भी होते हैं, ब्रेक भी इसी तरह और डिस्क ब्रेक्स जो होते हैं, लेकिन जब वो शॉफ्ट के साथ कनेक्ट हो जाए तो वो शॉफ्ट की स्पीड को जीरो कर देते हैं, उस शॉफ्ट को स्टॉप कर देते हैं, और क्लच में जब ये शॉफ्ट के साथ कनेक्ट हो जाए तो पावर को ट्रांसमिट करते हैं। ठीक है, कंस्ट्रक्शन शेप और चीज बिल्कुल सेम है लेकिन फंक्शन उसका डिफरेंट है। ठीक है, तो ना ये जो फिगर है ना, इसमें हमारे पास एक फ्रैक्शनल डिस्क गिवन है, सपोज इसका जो आउटसाइड डायमीटर है ये कैपिटल डी है, और इसका जो इनसाइड डायमीटर है सपोज दैट इज स्मॉल डी। तो अब देखिए ये जो ब्लैक एरिया है ना, एक्चुअली दिस इज द फ्रैक्शनल एरिया व्हिच इज कनेक्टिंग विद द ड्राइविंग शॉफ्ट, या व्हिच इज ट्रांसमिटिंग द टॉर्क एंड पावर फ्रॉम ड्राइविंग शॉफ्ट टू ड्रिवन शॉफ्ट। ये फ्रैक्शनल सरफेस होता है, हाईली फ्रैक्शनल सरफेस होता है। ठीक है, सो ये फ्रैक्शनल एक्सियल डिस्क क्लच है, आउटसाइड डायमीटर सपोज इसका कैपिटल डी है एंड इनसाइड डायमीटर इसका स्मॉल डी है। नाउ वी आर इंटरेस्टेड टू ऑब्टेन द एक्सियल फोर्स इफ नेसेसरी टू प्रोड्यूस अ सर्टेन टॉर्क टी एंड प्रेशर पी। मीन अब देखें ये शॉफ्ट पे, यहाँ पे ये कनेक्टेड है ना, ड्राइवन शॉफ्ट के साथ ये प्लेट कनेक्टेड है, तो कितना फोर्स हमने अप्लाई करना होगा कि यहाँ पे सफिशिएंट टॉर्क जनरेट हो जाए कि पावर जो है वो सेफली ड्राइविंग शॉफ्ट से ड्रिवन शॉफ्ट तक ट्रांसमिट हो जाए। ठीक है, सो वी आर इंटरेस्टेड इन ऑब्टेनिंग द एक्सियल फोर्स इफ नेसेसरी टू प्रोड्यूस अ सर्टेन टॉर्क एंड प्रेशर पी, कि वो दोनों प्लेट्स के दरमियान जो है वो सफिशिएंट प्रेशर क्रिएट कर सके।
ठीक है। सो फॉर दैट पर्पजेज हमारे पास दो मेथड्स हैं। वन मेथड जो है दैट इज, दो मेथड्स है ना, डिपेंडिंग ऑन द शेप और द कंस्ट्रक्शन ऑफ द क्लचेस। एक मेथड ये है कि सपोज अगर, जिस तरह हमने डिस्कस की कि अगर क्लच जो है वो आपके पास न्यू हो, ठीक है, न्यू क्लच अगर आपने मार्केट से लिया हुआ है, न्यू क्लच प्लेट आपने सपोज मार्केट से लिया हुआ है, तो फिर इनिशियली क्लच की जो ये बाउंड्रीज होते हैं ना, यहां पे वियरिंग होती है जब आप न्यू क्लच प्लेट इंस्टॉल कर लें, तो उस केस में हम क्या कहेंगे कि यहां पे वियरिंग हो रही है, तो वियरिंग जो है, वियर एंड टियर जो है वो यूनिफॉर्म नहीं है, ठीक है। और जब आप न्यू क्लच प्लेट इंस्टॉल कर लें तो इसका इनिशियली इसका फ्रैक्शनल सरफेसेस यूनिफॉर्म होते हैं ना, तो प्रेशर डिस्ट्रीब्यूशन उसका यूनिफॉर्म होता है। तो इनिशियली द प्रेशर डिस्ट्रीब्यूशन इज यूनिफॉर्म बट द वियर इज नॉट यूनिफॉर्म, एंड देन आफ्टर सम टाइम फिर वियर फर्दर नहीं होता, वियर यूनिफॉर्म हो जाता है, वियर कॉन्स्टेंट हो जाते हैं, लेकिन फिर सरफेस के ऊपर प्रेशर डिस्ट्रीब्यूशन जो है वो यूनिफॉर्म नहीं होता, ठीक है। तो ये दो मेथड्स हैं या दो कंडीशन यूज होते हैं फॉर द एनालिसिस पर्पसेस। सी इफ द डिस्क्स आर रिजिड एंड द ग्रेटेस्ट अमाउंट ऑफ वियर विल एट फर्स्ट अकर इन द आउटर एरिया, सो द वर्क ऑफ फ्रिक्शन इज ग्रेटर इन दोज एरिया, एंड आफ्टर सर्टन अमाउंट ऑफ वियर हैज टेकन प्लेस द प्रेशर डिस्ट्रीब्यूशन विल चेंज, ठीक है। जब इनिशियली थोड़ा सा वियरिंग एंड टियरिंग हो जाए ना, तो फिर प्रेशर जो है वो यूनिफॉर्म नहीं होता, फिर फर्दर वियरिंग नहीं होती, वियर यूनिफॉर्म हो जाता है लेकिन प्रेशर डिस्ट्रीब्यूशन फिर यूनिफॉर्म नहीं होता। और जब क्लच प्लेट जो है वो न्यू हो तो उस टाइम पे प्रेशर डिस्ट्रीब्यूशन यूनिफॉर्म होते हैं लेकिन वियर यूनिफॉर्म नहीं होता, ठीक है। ये दो कंडीशन है। एंड सी द प्रेशर डिस्ट्रीब्यूशन एंड द वियरिंग ऑफ अ क्लच प्लेट जो है दैट इज अफेक्टिंग द एक्चुएटिंग फोर्स एंड द टॉर्क व्हिच विल बी ट्रांसमिटेड एंड द प्रेशर डिस्ट्रीब्यूशन, ठीक है। सो लेट्स सी व्हेन द क्लचेस आर न्यू और देयर आर स्प्रिंग्स देन द प्रेशर इज यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड एज वी हैव डिस्कस। देखें आप माइंड में जो है ये प्रैक्टिकल क्लच प्लेट जो है ये आप माइंड में रखें, ठीक है। तो इसको अगर हम डायग्रामेटिकली रिप्रेजेंट कर ले तो हमारे पास इस तरह डायग्राम आएगा ना, इसका एक इनसाइड डायमीटर है, एक आउटसाइड डायमीटर है, ठीक है। देखिए ये उसका प्रैक्टिकल डिस इंगेजमेंट एंड इंगेजमेंट का एक स्केच है। नाउ जब क्लच प्लेट जो है ये हमारे पास न्यू हो तो प्रेशर डिस्ट्रीब्यूशन क्या होगा, यूनिफॉर्म होगा। क्लच प्लेट न्यू है ना, तो इसके थ्रू आउट द सरफेस जो है फ्रैक्शनल करेक्टरिस्टिक्स सेम होंगे, यूनिफॉर्म होंगे, तो हर एक पॉइंट पे जो प्रेशर है वो भी यूनिफॉर्म होगा, ठीक है। नाउ हमने वो तीन स्टेप्स अप्लाई करने। पहला स्टेप हमारा क्या है, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ प्रेशर है। सो वी हैव कंसिडर्ड दैट द क्लच प्लेट आर न्यू एंड देयर आर द प्रेशर इज यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड, ठीक है। तो फर्स्ट स्टेप हमारा ये हो गया। सेकंड स्टेप ये है, सेकंड स्टेप क्या है, द रिलेशनशिप बिटवीन द मैक्सिमम प्रेशर एंड द प्रेशर एट एनी पॉइंट, ठीक है। सो फॉर एग्जाम्पल अगर मैक्सिमम प्रेशर को हम पी ए से रिप्रेजेंट कर लें एंड प्रेशर एट एनी पॉइंट इज सपोज पी, तो इन दोनों के दरमियान रिलेशनशिप क्या होगा, ए प्रेशर इज यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड, रिलेशनशिप क्या होगा दोनों के दरमियान जी, पी ए इज द मैक्सिमम प्रेशर एंड पी इज द प्रेशर एट एनी पॉइंट, so what will be the relationship between sir agar uniform pressure sir pa is equal to p barabar hoga ji mean agar pressure uniformly distributed hai so then the pressure at any point will be equal to the maximum pressure because har ek point pe pressure same hoga na har ek point pe pressure se kya hoga same hoga and ek hi pressure hoga so usko aap is a maximum pressure consider kar sakte hain, ठीक है। नाउ जो थर्ड स्टेप हमने अप्लाई करना है दैट इज टू फाइंड आउट द एक्चुएटिंग फोर्स कि इन दो शॉफ्ट्स को इंगेज करने के लिए कितना फोर्स रिक्वायर्ड होगा और कितना टॉर्क जो है वो ट्रांसमिट होगा इन बिटवीन दीज टू फ्रैक्शनल सरफेसेस,
ठीक है, दैट इज आवर रिक्वायरमेंट, और इसको एनालिसिस कहते हैं। अच्छा तो आप देखें, प्रेशर यूनिफॉर्म हो गया। नाउ वी कैन से दैट फोर्स क्या होते हैं, फोर्स जो है दैट इज इक्वल टू प्रेशर मल्टीप्लाइड बाय एरिया, बिकॉज वी नो दैट प्रेशर इज इक्वल टू फोर्स डिवाइड बाय एरिया, सो फोर्स विल बी इक्वल टू प्रेशर मल्टीप्लाइड बाय एरिया। नाउ सपोज इफ वी एज्यूम दैट द फोर्स इज वेरिएटिंग फ्रॉम इनसाइड डायमीटर टू आउटसाइड डायमीटर, तो हम क्या करते हैं, एक डिफरेंशियल पोर्शन एज्यूम करते हैं, एक स्मॉल पोर्शन एज्यूम करते हैं। फॉर एग्जाम्पल इसका थिकनेस कितना है, डी आर, और ये सेंटर से कितने डिस्टेंस पे है, सपोज आर रेडियस पे है। फॉर एग्जाम्पल वी आर एज्यूमिंग दैट द एक्चुएटिंग फोर्स इज वेरिएटिंग फ्रॉम इनसाइड द प्लेट टू आउटसाइड द प्लेट, सो अगर ये वेरिएबल है तो फिर हम क्या करते हैं कि एक डिफरेंशियल पोर्शन एज्यूम करते हैं इस क्लच प्लेट में, और सपोज उसका थिकनेस जो है वो डी आर है और सेंटर से आर डिस्टेंस पे है, तो इस डिफरेंशियल जगह के लिए कितना फोर्स रिक्वायर्ड होगा, फॉर एग्जाम्पल डी एफ, समझ आ रहे हैं, इस डिफरेंशियल एरिया के लिए कितना फोर्स रिक्वायर्ड होगा, डी एफ, और इसका एरिया क्या होगा, डी ए होगा। सो नाउ वी कैन से दैट डी एफ विल बी इक्वल टू पी, इसको आप एज अ मैक्सिमम प्रेशर भी लिख सकते हैं, बिकॉज पी इज इक्वल टू पी ए एंड डी ए। ठीक है, अब ये जो हमने थोड़ा सा डिफरेंशियल एरिया एज्यूम किया हुआ है, ये एरिया कितना होगा, ये डी ए क्या होगा, कोई बता सकता है, इसका सरफेस एरिया जो है ना, ये जो ब्लू कलर आपको नजर आ रहा है, ये एरिया कितना होगा, जी ये ब्लू है या कौन सा ग्रे कलर है, ये एरिया कितना होगा, सरफेस एरिया जो है ये, जी एनी वन कोई बताए ना ये कितना होगा, ये एरिया, जी अदनान आर यू दियर, अदनान जैन, अख्तर अमीन आर यू दियर, यस सर, सर ये कितना बराबर होगा ये होगा भी, डिफरेंशियल 2 पाई आर सर। 2 पाई आर, 2 पाई आर इसका सरकमफेरेंस होगा और डी आर इसका वेट है ना, इसका वेट कितना है, डी आर, ठीक है, डी आर मल्टीप्लाइड बाय इट्स सरकमफेरेंस, ये आपके पास ये एरिया देगा। सो यहां पे पुट कर लें, डी एफ इज इक्वल टू मैक्सिमम प्रेशर मल्टीप्लाइड बाय दैट एरिया विच इज इक्वल टू 2 पाई आर डी आर। ठीक है, नाउ इसको इंटीग्रेट कर लें, इंटीग्रेशन क्या होगा, द टोटल एक्चुएटिंग फोर्स विल बी फ्रॉम 0 टू F, ठीक है, द फोर्स इज चेंजिंग फ्रॉम 0 टू F, डी एफ इज इक्वल टू, अब देखें ये पी ए क्या है, मैक्सिमम प्रेशर है, ये तो कांस्टेंट है थ्रू आउट द एरिया, दैट इज यूनिफॉर्म, ठीक है, सो टू भी कांस्टेंट है, पाई भी कांस्टेंट है, अब इंटीग्रेशन कहां पे अप्लाई होगा, इन द रेडियस इज चेंजिंग फ्रॉम स्मॉल डी बाई टू टू कैपिटल डी बाई टू, बिकॉज कैपिटल डी जो है ये आउटर डायमीटर है, सो कैपिटल डी बाई टू क्या होगा, आउटर रेडियस होगा, स्मॉल डी क्या है, ये इनसाइड डायमीटर है, तो स्मॉल डी बाई टू क्या होगा, ये इनर रेडियस होगा, सो आर इज चेंजिंग फ्रॉम डी बाई टू टू कैपिटल डी बाई टू, इसको आप इंटीग्रेट कर ले तो क्या आ जाएगा, एफ इज इक्वल टू टू पी ए पाई आर स्क्वेयर डिवाइड बाई टू इंटू डी बाई टू एंड डी बाई टू। ठीक है, अब इसमें अगर आप लिमिट्स पुट कर लें, ठीक है, और सिंप्लीफाई कर लें, ये 2 2 इस 2 के साथ कैंसिल हो जाएगा, ठीक है, अब इस पे आप ये लिमिट्स पुट कर लें, सो यू विल गेट दैट
pi p a into d square minus d square divided by kya jayega 4. So this is the actuating force. Okay, yeah, this is the force in which we are interested. Okay, I mean we are interested in obtaining the axial force if necessary to produce a certain torque T. ठीक है दोनों क्लच प्लेट को इंगेज करने के लिए आपने एक सफिशिएंट टॉर्क प्रोड्यूस करना होगा कि दोनों प्रॉपरली इंगेज हो जाएं और ड्राइविंग शाफ्ट से जो पावर है वो ड्रिवन शाफ्ट पे ट्रांसमिट हो जाए. तो दोनों को इंगेज करने के लिए एक सफिशिएंट टॉर्क प्रोड्यूस करना होगा. उस टॉर्क की प्रोड्यूस करने के लिए इतना फोर्स अप्लाई करना होगा. सो जो भी क्लच प्लेट है सपोज अगर न्यू है और प्रेशर डिस्ट्रीब्यूशन यूनिफॉर्म है तो उसकी सरफेस पे मैक्सिमम प्रेशर कितना होगा दैट इज पी ए डी इज द आउटसाइड डायमीटर एंड स्मॉल डी इज द इनसाइड डायमीटर सो दिस विल गिव यू द एक्चुएटिंग फोर्स. ठीक है नाउ वी आर इंटरेस्टेड कि कितना टॉर्क रिक्वायर्ड होगा. सो देखे इज वी नो दैट टॉर्क इज इक्वल टू एफ आर. टॉर्क इज इक्वल टू एफ आर. अब F किसके बराबर है दैट इज इक्वल टू पी ए इन टू आर. ठीक है सो अब अगर एक्चुएटिंग फोर्स जो है वो वेरिएबल है फ्रॉम इनसाइड टू द आउटसाइड तो टॉर्क भी वेरिएबल होगा. सो फॉर दैट डिफरेंशियल एरिया द डिफरेंशियल टॉर्क विल बी इक्वल टू पी एंड पी इज कॉन्स्टेंट दैट इज यूनिफॉर्म. सो प्रेशर एट एनी पॉइंट कैन बी टेकन इज अ मैक्सिमम प्रेशर एंड सी द डिफरेंशियल एरिया ऑफ दिस portion is 2 pi r dr and one is this r. ठीक है so you can see that dr will be equal to 2 is constant, pi is constant, pa ये क्या हो जाएगा r square into dr. ठीक है अब इसको इंटीग्रेट कर लें so that again the torque will be changing from 0 to t and the that will be dt and see 2 pi pa this is constant and the radius is changing from inside radius to outside radius to small d by 2 to capital D by 2 r square into dr. clear now sorry ye kya kar diya. देखिए ये आ गए ना हमारे पास 0 टू टी डी टी इज इक्वल टू 2 पाई पी ए फ्रॉम डी बाई 2 टू डी बाई 2 आर स्क्वेयर डी आर. इसको इंटीग्रेट कर ले तो क्या आ जाएगा टी इज इक्वल टू 2 पाई पी ए आर क्यू d by 2 to d by 2 इस तरह आ जाएगा. नाउ जस्ट पुट इसमें ये लिमिट्स जो हैं ये पुट कर लें और इसको जब आप सिंप्लीफाई कर लेंगे तो इससे आ जाएगा कि पाई ठीक है पाई पी ए पाई पी ए इन टू डी क्यूब माइनस small d cube divided by 12. Is it clear? So this much torque will be required to be produced in between the two surfaces for proper engagement of the two plates. PA is the pressure at any point which is uniform, d is the outside diameter and small d is the inside diameter. ठीक है and see यहाँ पे एक coefficient of friction भी होगा ना. So that is also a kind of it can generate a kind of frictional force. So coefficient of friction b yahan pe aap multiply kar sakte iske sath. So small f is the coefficient of friction of the frictional surfaces in d cube minus d cube divided by 12. theek hai ab dekhiye agar isko hum furtherly thoda sa simplify kar le to dekhiye isko hum is tarah likh sakte hain ke
पाई सॉरी एफ, देखिए एक्चुएटिंग फोर्स क्या आया हुआ था पहले हमने जो उसको कर दिया, सो द एक्चुएटिंग फोर्स रिक्वायर्ड टू प्रोड्यूस दिस मच टॉर्क दैट इज इक्वल टू पी ए पाई डिवाइड बाय फोर डी स्क्वेयर माइनस डी स्क्वेयर. This much actuating force will be required to produce this much torque for the proper engagement of the two frictional surfaces. ठीक है, अब देखिए यहाँ पे इसको हम थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर रहे हैं जस्ट, और कुछ नहीं है इसमें, पाई पी ए डिवाइड बाय, इसको अगर हम इस तरह कर लें सॉरी पाई पी ए डिवाइड बाय यार ये नहीं लिखे, ठीक है, फाइनली द टॉर्क वॉज इक्वल टू एफ पाई पी ए डी क्यूब माइनस डी क्यूब डिवाइड बाय 12. ये इक्वेशन आ गया हमारे पास. नाउ वी कैन से दैट टॉर्क इज इक्वल टू एफ पाई पी ए डिवाइड बाय 4 इन टू, अगर इसको हम लिखे ना डी क्यूब माइनस डी क्यूब डिवाइड बाय 3, इस तरह लिख सकते हैं. नाउ मल्टीप्लाई दिस बाय डी स्क्वेयर माइनस डी स्क्वेयर एंड डिवाइड बाय डी स्क्वेयर माइनस डी स्क्वेयर, इसमें मल्टीप्लाई भी कर ले और डिवाइड भी कर ले, ठीक है. एंड देखिए हमें पता है ना कि एक्चुएटिंग फोर्स इज इक्वल टू पाई पी ए डिवाइड बाय 4 इनटू डी स्क्वेयर माइनस डी स्क्वेयर. अब देखिए ये जो टर्म है सी, ये टर्म और ये टर्म, ये किसके बराबर हो जाएगा, ये एफ के बराबर हो जाएगा. सो हम इसको इस तरह भी लिख सकते हैं कि टी इज इक्वल टू कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन मल्टीप्लाइड बाय एक्चुएटिंग फोर्स multiplied by the cube of outside diameter minus cube of inside diameter divided by 3 time of the square of the outside diameter minus inside diameter. ठीक है, so to properly engage the disc axial clutch this much torque will be required and this much actuating force will be required when the pressure is uniform. ये condition याद रखें. क्लियर हो गया ये जी? यस सर. अगर कोई क्वेश्चन है या कंफ्यूजन है तो आप पूछ सकते हैं. ये दो इक्वेशन जो है याद रखें, जब प्रेशर यूनिफॉर्म हो और एक्सियल प्लेट क्लचेस हो तो उनको प्रॉपर इंगेज करने के लिए इतना एक्चुएटिंग फोर्स रिक्वायर्ड होगा एंड ड्यू टू द एक्चुएटिंग फोर्स दिस मच टॉर्क विल बी क्रिएटेड in between the two surfaces. अच्छा, now second condition ये है कि when wear is uniform. देखें जब clutch new हो तो जिस तरह हमने discuss की कि वो pressure distribution uniform होगा, लेकिन initially या new clutch में क्या होता है कि इसकी जो boundaries होते हैं outside area होते हैं यहाँ से wearing होती है. तो अप टू सम टाइम जब इससे वियरिंग हो जाए तो फिर फर्दर वियरिंग नहीं होती, लेकिन ये बाउंड्रीज वियर आउट हो जाने के बाद पूरे सरफेस में प्रेशर डिस्ट्रीब्यूशन जो है वो फिर यूनिफॉर्म नहीं रहता, फिर प्रेशर डिस्ट्रीब्यूशन जो है वो क्या होता है, वो वेरिएबल होता है. ठीक है, सो आफ्टर इनिशियल वियर हैज टेकन प्लेस एंड द डिस्क हैव बीन वॉर्न डाउन टू द पॉइंट वियर यूनिफॉर्म वियर बिकम्स पॉसिबल, मीन आफ्टर दैट फिर फर्दर उसकी वियरिंग नहीं होती लेकिन प्रेशर डिस्ट्रीब्यूशन जो है वो यूनिफॉर्म नहीं होता. तो अगेन वी हैव टू अप्लाई दैट 3 स्टेप्स. फर्स्ट स्टेप हमारा क्या है, द प्रेशर डिस्ट्रीब्यूशन इज नॉट यूनिफॉर्म. तो देखें जब बाउंड्रीज जो है वो वियर आउट हो जाए, बाउंड्रीज जो है वो सपोज खत्म हो जाए, ठीक है, थोड़ा सा उसकी वियरिंग हो जाए, फ्रैक्शनल फ्रैक्शन उसका कम हो जाए, तो फिर आउटसाइड प्रेशर ज्यादा होगा या इनसाइड प्रेशर ज्यादा होगा? जी प्रेशर काफी ज्यादा होगा फिर. आफ्टर द इनिशियल वियरिंग आउट, ये बाउंड्रीज वियर आउट हो जाएंगे ना, इसका फ्रैक्शनल सरफेस जो है थोड़ा डिक्रीज हो जाएगा, तो प्रेशर कहां पे ज्यादा होगा फिर, इनसाइड
डेस्क में ज्यादा होगा या आउटसाइड ज्यादा होगा? जी एनीवन? ताहिर, मुनीब, प्रेशर कहां पे ज्यादा होगा? इनसाइड सर। जी ताहिर, मुनीब, आर यू डियर? अगर रिस्पॉन्ड नहीं करे तो देन आई विल आउट यू पीपल फ्रॉम द क्लास, फिर क्लास से आउट कर दूंगा अगर आप लोग रिस्पॉन्ड नहीं कर रहे। इनसाइड सर। इनसाइड ज्यादा होगा जी। देखिए, अगर आउटसाइड बाउंड्रीज जो हैं वो खत्म हो जाएं तो वहां पे जो प्रेशर का इम्पैक्ट है वो भी रिड्यूस्ड हो जाएगा। सो अगेन वी हैव टू अप्लाई दैट 3 स्टेप्स। फर्स्ट क्या हो गया कि प्रेशर जो है दैट इज नॉट यूनिफॉर्म एंड इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू द रेडियस, मीन जितना रेडियस इंक्रीज होगा उतना प्रेशर का जो इम्पैक्ट है वो डिक्रीज होगा। ठीक है, सो नाउ वी हैव टू फाइंड आउट द रिलेशनशिप बिटवीन द मैक्सिमम प्रेशर एंड प्रेशर एट एनी पॉइंट, बिकॉज किसी एक पॉइंट पे प्रेशर मैक्सिमम होगा। प्रेशर इज नॉट यूनिफॉर्म ना, वेरिएबल है प्रेशर, तो एक किसी एक पॉइंट पे प्रेशर मैक्सिमम होगा, ठीक है, और बाकी पॉइंट जो है वहां पे प्रेशर जो है मैक्सिमम से कम होगा। सो अगर किसी भी पॉइंट पे हम एज्यूम कर लें कि यहां पे सपोज अगर प्रेशर पी है तो उसका रिलेशनशिप मैक्सिमम प्रेशर के साथ क्या होगा? ठीक है, सो सी मैक्सिमम प्रेशर कहां पे होगा, या वी कैन से दैट पी इज डायरेक्ट इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू आर, या हम इस तरह भी लिख सकते हैं ना कि पी इज इक्वल टू सम कांस्टेंट डिवाइड बाय आर। ठीक है, अगर ये जो एरिया हमने एज्यूम किया हुआ है, ये डिफरेंशियल एरिया हमने एज्यूम किया हुआ है, ये आर डिस्टेंस पे है, तो सपोज वी आर इंटरेस्टेड कि यहां पे प्रेशर कितना है पी, सो वी कैन से दैट पी आर विल बी कांस्टेंट। सो इसका जनरल मतलब क्या हो गया? इसका इसका मतलब ये है कि द प्रेशर एट एनी पॉइंट मल्टीप्लाइड बाय इट्स डिस्टेंस फ्रॉम द सेंटर विल बी कांस्टेंट, मीन ये क्लच प्लेट है ना, इसकी किसी भी पॉइंट पे प्रेशर और उस पॉइंट का रेडियस, इन दोनों का जो प्रोडक्ट है ये क्या होगा, ये कांस्टेंट होगा। ठीक है, अब देखें मैक्सिमम प्रेशर कहां पे होगा, इनसाइड बाउंड्री पे होगा ना, तो यहां पे अगर मैक्सिमम प्रेशर पी ए है और उसका डिस्टेंस कितना है डी बाई टू, ये भी कांस्टेंट होगा। ठीक है, ये जनरल पॉइंट जो है ये माइंड में रखें कि क्लच प्लेट में अगर प्रेशर जो है वो यूनिफॉर्म नहीं है, सो देन द प्रेशर एट एनी पॉइंट मल्टीप्लाइड बाय इट्स डिस्टेंस फ्रॉम द सेंटर इट विल गिव यू अ कांस्टेंट। समझ आ रहे? अब देखिए ये जो हमने ये डिफरेंशियल एरिया एज्यूम किया हुआ है ना, ये जो ग्रे कलर का ये जो डिफरेंशियल एरिया है, अगर इस पे हम एज्यूम कर ले कि सपोज इस पे प्रेशर पी है और इसका डिस्टेंस कितना है सेंटर से आर है, तो इन दोनों का प्रोडक्ट जो है ये आपको एक कांस्टेंट वैल्यू देगा। सिमिलरली मैक्सिमम प्रेशर यहां पे है, ये सेंटर से कितने डिस्टेंस पे है डी बाई टू डिस्टेंस पे, तो इन दोनों का प्रोडक्ट जो है ये भी कांस्टेंट होगा। ठीक है, सो प्रेशर एट एनी पॉइंट मल्टीप्लाइड बाय इट्स डिस्टेंस फ्रॉम द सेंटर विल गिव यू अ कांस्टेंट। सो इट मींस दैट पी आर इज इक्वल टू पी ए इंटू डी बाई टू। ठीक है, या इस तरह भी हम लिख सकते हैं कि प्रेशर एट एनी पॉइंट विल बी इक्वल टू द मैक्सिमम प्रेशर मल्टीप्लाइड बाय इनसाइड डायमीटर डिवाइड बाय 2 टाइम ऑफ द पोजीशन ऑफ दैट पॉइंट एट व्हिच यू आर इंटरेस्टेड टू फाइंड आउट द प्रेशर। समझ आ रहे हैं ना? सपोज अगर आपके पास ये क्लच प्लेट है और आप फाइंड करते हैं कि इस पॉइंट पे प्रेशर कितना होगा, सो दैट विल बी इक्वल टू द मैक्सिमम प्रेशर मल्टीप्लाइड बाय द इनसाइड डायमीटर डिवाइड बाय 2 टाइम ऑफ द डिस्टेंस ऑफ दिस पॉइंट फ्रॉम द सेंटर, कि सेंटर से ये कितने डिस्टेंस पे। सो दिस इज द रिलेशनशिप बिटवीन द मैक्सिमम प्रेशर एंड प्रेशर एट एनी पॉइंट। ये हमारा सेकंड स्टेप होता है एनालिसिस में। ठीक है,
नाउ थर्ड स्टेप क्या है, वी हैव टू फाइंड आउट द एक्चुएटिंग फोर्स एंड वी हैव टू फाइंड आउट द टॉर्क रिक्वायर्ड। यहां तक क्लियर हो गया ये? यस सर। अच्छा यस सर। सो नाउ सी अगेन द एक्चुएटिंग फोर्स और प्रेशर जो है ये वेरिएबल है, सो वी हैव टेकन दिस डिफरेंशियल एरिया। सो हियर वी कैन से दैट द डिफरेंशियल फोर्स एट दिस डिफरेंशियल एरिया विल बी इक्वल टू द प्रेशर एट दिस एरिया एंड मल्टीप्लाइड बाई द डिफरेंशियल एरिया। मीन यहाँ पे जो एक्चुएटिंग फोर्स होगा ना इस डिफरेंशियल एरिया पे, वी नो दैट द प्रेशर एट दिस एरिया इज इक्वल टू डी एफ डिवाइड बाई डी ए। सो डी एफ विल बी इक्वल टू पी इन टू डी ए। या आप देखें पी जो है दैट इज द प्रेशर एट दिस पॉइंट, और इस पॉइंट पे ये प्रेशर किसके बराबर है, दैट इज इक्वल टू मैक्सिमम प्रेशर डी डिवाइड बाई 2R। और इस डिफरेंशियल पोर्शन का एरिया कितना है, दैट इज 2 पाई R dr, इसके बराबर है। ठीक है, ये 2 और 2 कैंसिल हो जाएंगे, R जो है R के साथ कैंसिल हो जाएगा, सो यू विल गेट व्हाट पी ए डी पाई एंड डी आर। नाउ इसको इंटीग्रेट कर लें डी एफ, एफ इज चेंजिंग फ्रॉम वी कैन से दैट 0 टू एफ। ठीक है, एंड दैट इज इक्वल टू ये मैक्सिमम प्रेशर तो ए की वैल्यू होती है ये कांस्टेंट है, डी जो है ये इनसाइड डायमीटर है, पाई जो है ये भी कांस्टेंट है, ओनली वी हैव द वेरिएबल आर एंड दैट इज चेंजिंग फ्रॉम स्मॉल डी बाई 2 टू कैपिटल डी बाई 2। ठीक हो गया, अब इसको आप इंटीग्रेट कर लें, सिंप्लीफाई कर लें, सो एक्चुएटिंग फोर्स विल बी इक्वल टू पाई डी पी ए इंटू डी माइनस डी डिवाइड बाय 2। क्लियर, नाउ दिस इज द एक्चुएटिंग फोर्स रिक्वायर्ड टू दिस इज द एक्चुएटिंग फोर्स रिक्वायर्ड या दिस इज द एक्चुएटिंग फोर्स नेसेसरी टू प्रोड्यूस अ सर्टेन टॉर्क टी एंड प्रेशर पी। ठीक है, व्हेन द प्रेशर इज नॉट यूनिफॉर्म, मजा आ रहा है ना, व्हेन द प्रेशर इज नॉट यूनिफॉर्म, जब वियर यूनिफॉर्म हो आपके पास, प्रेशर यूनिफॉर्म नहीं हो। ठीक है, सिमिलरली वी नो दैट दैट डिफरेंशियल टॉर्क विल बी इक्वल टू the differential force at that area multiplied by its distance from the center. Torque iske barabar hoga. So dt ye differential force ki jagah put kar lena pda, aur pda kiske barabar hai, that is equal to aakhir mein aapke paas ye aa jata hai na, so ye barabar hoga pa d pi dr, ye df ke barabar hai एंड मल्टीप्लाइड बाई आर। सो इसको जब आप सिंप्लीफाई कर लें ये क्या आ जाएगा आपके पास, मीन पी ए डी पाई, और इंटीग्रेट कर लेना इसको स्मॉल डी बाई 2 से कैपिटल डी बाई 2 तक। ठीक है, एंड जस्ट इसको जब आप सिंप्लीफाई कर लेंगे सो टॉर्क विल बी इक्वल टू, टॉर्क इज इक्वल टू पाई पी ए डी पाई पी ए डी इंटू डी स्क्वेयर माइनस डी स्क्वेयर माइनस डी स्क्वेयर। ठीक है, डिवाइड बाय क्या आ जाएगा, डिवाइड बाय 8 आ जाएगा। नहीं, एक यहाँ पे इस तरह होगा, इस तरह में क्या लोग कंफ्यूज हो जाए, लेट मी सिंप्लीफाई इट। यस सर, इस सर क्लियर हो गया, r इज इक्वल टू d बाय 2 सर। ठीक है, हाँ इस तरह होगा, ठीक है, t इज इक्वल टू p a d पाई, इंटीग्रेशन क्या आ जाएगा r स्क्वायर डिवाइड बाय 2, लिमिट्स क्या है d बाय 2 एंड कैपिटल d बाय 2,
सो फिर ये जो डी बाई टू स्क्वायर में फोर हो जाएगा, तो नीचे जो टू है उसके साथ ये फोर एट बन जाएगा, ठीक है। तो पाई डी पी ए डी स्क्वायर माइनस डी स्क्वायर डिवाइड बाई एट, सो दिस विल बी द टॉर्क रिक्वायर्ड। और इसके साथ कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन भी हम मल्टीप्लाई करते हैं, बिकॉज दो सर्फेसेस के दरमियान कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन भी होगा, विच विल आल्सो कंट्रीब्यूट टू द जनरेशन ऑफ टॉर्क। ओके, नाउ अगर टॉर्क को आपने रिप्रेजेंट करना है इन टर्म ऑफ एक्चुएटिंग फोर्स, तो देखें ये जो टॉर्क का इक्वेशन है इसको हम इस तरह लिख सकते हैं, सी टॉर्क इज इक्वल टू एफ डिवाइड बाय फोर इन टू, ये जो इक्वेशन है इसको हम डी प्लस डी इन टू डी माइनस डी भी लिख सकते हैं ना, ये क्या है डी स्क्वायर माइनस डी स्क्वायर, सो इट इज इक्वल टू डी प्लस डी मल्टीप्लाइड बाय डी माइनस डी इनटू टू और पाई डी पी ए, इस इक्वेशन को हम इस तरह लिख सकते हैं, ठीक है। अब देखिए ये जो पोर्शन है ये क्या है, ये एक्चुएटिंग फोर्स के बराबर है, सो टॉर्क विल बी इक्वल टू कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन मल्टीप्लाइड बाय एक्चुएटिंग फोर्स मल्टीप्लाइड बाय सम ऑफ दी आउटसाइड डायमीटर एंड इनसाइड डायमीटर डिवाइड बाय फोर, सो दिस विल बी दी टॉर्क जनरेटेड व्हेन दी प्रेशर इज नॉट यूनिफॉर्म, व्हेन द वियर इज यूनिफॉर्म, ठीक है, क्लियर हो गया ये। अच्छा यस अच्छा, सर, सो दीज आर जस्ट अ कंसेप्चुअल एनालिसिस फॉर दी डिस्क एक्सियल क्लच के। सपोज अगर आपके पास ये डिस्क टाइप की एक्सियल क्लच हो, सो देन वी आर इंटरेस्टेड टू अपटेन अ रिलेशनशिप फॉर द एक्सियल फोर्स नेसेसरी टू प्रोड्यूस अ सर्टेन टॉर्क, ठीक है। सिमिलरली अगर हमारे पास कोन एक्सियल क्लच हो, देखिए इस तरह कोन टाइप का हो ना, तो फिर इनसाइड ये इसका फ्रैक्शनल सरफेस होता है, ठीक है, ये जो है ये इसका इनसाइड फ्रैक्शनल सरफेस होता है। तो आप देख सकते हैं कि ये फ्रैक्शनल सरफेस जो है फिर ये दूसरे सरफेस को दोनों की एरियाज पैरेलल नहीं होते, यहाँ पे देखिए ना ये जो प्लेट्स हैं या डिस्क जो है, एक डिस्क का एरिया इस डायरेक्शन में है दूसरे डिस्क का एरिया इस डायरेक्शन में, मीन दोनों एरिया जो है वो एक दूसरे को पैरेलल है, यहाँ पे जो है ये दोनों एरियाज एक दूसरे को, मीन ये जो फ्रैक्शनल सरफेस जो है ये इंक्लाइंड है, यहाँ पे एक एंगल बनाएगा अल्फा, दैट इज कॉल्ड द कोन एंगल। तो इस केस में जब वियर जो है वो यूनिफॉर्म हो, मीन जिस तरह हमने प्रीवियसली दो केसेस कर दिए ना कि या प्रेशर यूनिफॉर्म होगा या वियर यूनिफॉर्म होगा, सो कोन क्लच में अगर वियर यूनिफॉर्म है तो फिर एक्चुएटिंग फोर्स जो है वो ये होगा, ठीक है। एंड सिमिलर टू दी एक्सियल क्लच भी है, यहाँ पे देखे ना जिस तरह अगर वियर यूनिफॉर्म है तो एक्चुएटिंग फोर्स क्या होगा, पाई डी पी ए डी माइनस डी बाई टू, और कोन क्लच में भी यही होगा, ठीक है। लेकिन टॉर्क जो है वो फिर ये होगा, इसमें फिर ये एंगल आ जाता है, ठीक है, ये जो कोन एंगल है ना कि फ्रैक्शनल सरफेस इंक्लाइंड है तो इसका ये एंगल कितना है अल्फा, सो देन कितना टॉर्क प्रोड्यूस होगा, एक्चुएटिंग फोर्स मल्टीप्लाइड बाय एफ मल्टीप्लाइड बाय डी प्लस डी डिवाइड बाय फोर साइन अल्फा, मीन जस्ट ये टर्म इसमें ज्यादा आ जाता है फिर कोन क्लच में, ठीक है, बाकी कॉन्सेप्ट जो है वो सेम है, उसमें आप लोग कंफ्यूज ना हो। सिमिलरली व्हेन द प्रेशर इज यूनिफॉर्म तो फिर कोन क्लच में जो एक्चुएटिंग फोर्स होते हैं वो ये होता है, दैट इज पाई पी ए डी स्क्वायर माइनस डी स्क्वायर डिवाइड बाई फोर, और ये सिमिलर है टू दी डेस्क एक्सियल क्लच। सिमिलरली इसका जो टॉर्क है वो इसके बराबर है, जस्ट टॉर्क में ये साइन अल्फा का जो पैरामीटर है ये ज्यादा आ जाता है ड्यूरिंग द एनालिसिस ऑफ द कोन क्लच एज कंपेयर टू द डिस्क एक्सियल क्लच, ठीक है, बिकॉज इसका जो फ्रैक्शनल सरफेस होते हैं ये इंक्लाइंड होते हैं, इज इट क्लियर। उसकी फिर डिटेल में उसकी डिराइवेशन की जरूरत नहीं है, बाकी दोनों जो है वो सेम है। यस सर, यस सर, अच्छा, नाउ देखें अ डिस्क क्लच हैज अ मेटिंग फ्रैक्शन सरफेस
इसका सपोज हमारे पास एक डिस्क क्लच है, इसका जो आउटसाइड डायमीटर है फॉर एग्जांपल वो 8 इंच है, इनसाइड जो डायमीटर है सपोज वो 6 इंच है, एंड मीन कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन जो है वो सपोज 0.10 है, एंड दैट इज गिवन दैट वी हैव अ डिस्क क्लच, या कोन क्लच होगा या डिस्क क्लच होगा ना, तो कोन क्लच है सॉरी डिस्क क्लच है. नाउ वी हैव टू यूज द यूनिफॉर्म प्रेशर एजम्पशन, फाइंड द प्रेशर एंड द टॉर्क. ठीक है, अगर हम 1200 पाउंड फोर्स हम अप्लाई कर लेना तो दोनों सर्फेसेस के दरमियान कितना प्रेशर जनरेट होगा और कितना टॉर्क जो है वो क्रिएट होगा. ठीक है, सो देखिए यूनिफॉर्म प्रेशर एजम्पशन है, सो हर एक पॉइंट पे जो प्रेशर है वो यूनिफॉर्म होगा, वो कांस्टेंट होगा. सो नाउ वी नो दैट द फोर्स फॉर दिस एजम्पशन व्हेन द प्रेशर इज यूनिफॉर्म, सो द एक्चुएटिंग फोर्स जो होते हैं वो पी ए पाई डिवाइड बाय 4 इनटू डी स्क्वायर माइनस डी स्क्वायर. इसमें सारी वैल्यूज पुट कर लें, फोर्स जो है ये हमारे पास 1200 पाउंड है, डी जो है ये 8 इंचेस है, स्मॉल डी जो है ये 6 इंचेस है, और पी ए जो है इसको हमने फाइंड करना है ना, तो आपके पास पी ए आ जाएगा. ठीक है, इसका यूनिट क्या होगा, पाउंड पर स्क्वायर इंच, मीन पी एस आई में होगा, एंड दैट इज द मैक्सिमम प्रेशर. एंड रिमेंबर दैट इज द प्रेशर एट एनी पॉइंट, ये प्रेशर यूनिफॉर्म है ना, तो हर एक पॉइंट पे इतना प्रेशर होगा. ठीक है, दैट इज द प्रेशर डिस्ट्रीब्यूशन. सिमिलरली कितना टॉर्क क्रिएट होगा, सो द टॉर्क इज इक्वल टू एफ मल्टीप्लाइड बाई कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन डिवाइड बाई 3 एंड डी क्यूब माइनस डी क्यूब. अगेन सारी वैल्यू जो है वो गिवन है, एक्चुएटिंग फोर्स भी गिवन है, कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन भी गिवन है, डायमीटर्स भी गिवन है, सो यू विल गेट दिस मच टॉर्क. इसका यूनिट क्या होगा, दैट विल बी पाउंड इंचेस. ठीक है, खुद कर लेंगे, फिर इसमें जस्ट वैल्यूज पुट कर ले तो आपके पास रिजल्ट्स आ जाएंगे. यस सर. ठीक है, अच्छा. यस सर. सिमिलरली अगर कोन क्लच है तो कोन क्लच में आपको वो गिवन होगा, इसका जो क्या है फ्रैक्शन सरफेस का ये जो एंगल है ना, इंक्लाइनेशन एंगल जो है, दैट अल्फा विल बी गिवन. सो देन यू कैन जस्ट यूज दिस टॉर्क इक्वेशन व्हेन द प्रेशर इज यूनिफॉर्म, एंड यू कैन यूज दिस इक्वेशन व्हेन द वियर इज यूनिफॉर्म. Okay, so this was all about the axial clutches. ठीक है, यहाँ तक अगर कोई क्वेश्चन है या कंफ्यूजन है तो आप पूछ सकते हैं.